यह देखें, मौसम की मार और प्रकृति की मार दोनों एक साथ। ना सोयाबीन निकल रही है, ना पैदा हो रही है, और जिस प्रकार की जो भी सोयाबीन आज खेत फील्ड पर खड़ी है उसको काटना भी बड़ा मुश्किल हो रहा है। वह मुश्किल से यहाँ पर बतर आई थी खेत में, जिससे मशीन खेत में चल सके। और ये भगवान इंद्रदेव की मेहरबानी कि बिन बादल क्या जोरदार बादल वो आसमान से कहर बरसता हुआ। अब आप ही बताएं, लोग कहते हैं कि किसानी बहुत आसान है। किसानी इतनी कठिन, और व्यक्ति कठिनाई से नहीं भागता है और ना ही काम से डरता है। समस्या यह है कि इतनी काम मेहनत, दिन रात कीड़े कांटे, ऊपर से बिजली तड़कना, तारों खंभे की बिजली, इन सब की रिस्क लेने के बाद किसान को बचता कुछ नहीं है। 4-5 महीने की मेहनत के बाद जो पैसा हमने इस सोयाबीन में लगाया है वो भी नहीं निकल पा रहा है। अब क्या करें।